चल इन सब सवालों का जवाब मत दे, बस एक सवाल का जवाब दे कि क्या तू भूल गई वो रात जब कमरे में सिर्फ हम थे, मैंने तुझे कस के पकड़ा था, तेरे कंधे पे सर झुका के तेरे कान में हल्के से ये कहा था कि तेरी माँ सर्कस में थी, लौड़ी साली। अक्कल है क्या ना तेरे को, मादरचोद साली, कुछ भी बोलती है मादरचोद। बात की आंधी में हम बह चुके हैं, आई लव यू अंग्रेजी में कह चुके हैं। चल भोसड़ी के